सो हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में जानेंगे कि व्हाट्सएप में नोटिफिकेशन साउंड प्रॉब्लम को आप कैसे ठीक कर सकते हैं। फ्रेंड तो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। फ्रेंड वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है वीडियो को लाइक कर देना है, तथा आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटा को प्रेस कर देना है, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियो होगा आपके मोबाइल नोटिफिकेशन मिल सके। और हाँ फ्रेंड, अभी तक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किए हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप फाइनली जाकर फॉलो कर लीजिएगा। और फ्रेंड यहाँ पर देख सकते हैं राइट साइड में चैनल देखने को मिल जाएगा, टेक हेल्प रंकित। तो आप जाकर उनको सपोर्ट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आपको उनके चैनल पर आपको ऐसे ही टेक के रिलेटेड आपको टिप्स देते रहते हैं और ऐसा ही वीडियो आपको देखने को मिल जाएगा। तो जाके एक बार भाई को सपोर्ट कीजिए। तो चलिए फ्रेंड, बिना देरी के अपने वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो फ्रेंड फाइनली आपको क्या करना है, सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन करना है। ठीक है, चलिए सेटिंग एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। सेटिंग में क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपको करना क्या है, यहाँ पर स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपको एप्लीकेशन एंड परमिशन का ऑप्शन शो करेगा। ठीक है, तो फाइनली इस पर आपको क्लिक कर देना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपको ऐप मैनेजर में चला जाना है। ऐप मैनेजर में जाने के बाद फ्रेंड आपको फाइनली करना क्या है, यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर व्हाट्सअप यहाँ शो कर। ठीक है फ्रेंड, तो आपको व्हाट्सअप पर क्लिक कर देना है। चलिए व्हाट्सअप पर क्लिक करता हूँ। फाइनली आपको क्लिक कर देना। क्लिक करने के बाद फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ नोटिफिकेशन का ऑप्शन शो करेगा। ठीक है, तो फाइनली इस पर आपको क्लिक कर देना। तो चलिए नोटिफिकेशन में क्लिक करता हूँ। नोटिफिकेशन में क्लिक करना आपको करना क्या, यहाँ पर देखते हैं अलाउ नोटिफिकेशन शो करा। ठीक है, तो आपको इसको इनेबल कर देना। चलिए मैं इसको इनेबल कर दिया और आपको जो नीचे जितना भी दिखेगा सबको आपको इनेबल कर देना। ठीक है, पर यहाँ देख सकते हैं जितना भी आपको दिखेगा यहाँ पर सब आपको ऐसे कर देना, अलाउ कर देना। ठीक है, डिसेबल से इसको इनेबल कर देना और फाइनली बैक आ जाना और अपना चेक कर लेना। अगर फिर भी आपका नहीं फिक्स हो पा रहा, फिर भी आपका नहीं प्रॉब्लम सॉल्व हो पा रहा, तो फ्रेंड आपको करना क्या, फाइनली आपको बैक आ जाना है। और बैक करने के बाद फाइनली आपको करना क्या, फाइनली आपको जो है व्हाट्सअप को ओपन कर देना। ठीक है, तो चलिए मैं व्हाट्सअप को ओपन कर लेता हूँ फ्रेंड। चलिए व्हाट्सअप में ओपन कर लेता हूँ। व्हाट्सअप आप जैसे ही ओपन करेंगे फ्रेंड आपको मालूम ही तो सेंड पे शो करेगा। ठीक है, तो फाइनली आपको थ्री डॉट का ऑप्शन पर क्लिक कर देना। चलिए इस पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड आपको करना क्या, सेटिंग का ऑप्शन शो करेगा। ठीक है, सेटिंग का ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। सेटिंग में जैसे ही क्लिक करेंगे आपको शो करेगा नोटिफिकेशन। ठीक है, नोटिफिकेशन में क्लिक कर देना है। आप जैसे ही नोटिफिकेशन में क्लिक करेंगे अपने यहाँ पर देख सकते हैं आपको सबसे ऊपर आपको कन्वर्सेशन टोन शो करेगा। ठीक है, कन्वर्सेशन टोन यहाँ पर शो करेगा, तो फाइनली आपको इसको इनेबल कर देना है। ठीक है, मेरा डिसेबल, तो चलिए इसको इनेबल कर दूँगा। फिर आपको नीचे भी जो दिख रहा है सबको आपको इनेबल कर देना। ठीक है, इसको भी आपको इनेबल कर देना। ठीक है, जिसके सबको इनेबल कर देना। तो आई होप कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया होगा। ठीक है, और आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, तथा आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटा को प्रेस करिए, ताकि ऐसे ही वीडियो से वीडियो लाता रहूँ। चलिए आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।